अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नए दिन के साथ सबको खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। इस टाइम हम आए हुए हैं मिस्टर का होटल, बहावलपुर से थोड़ा सा आगे आए। हाँ, तो मिस्टर का होटल है, वहाँ पे हमने स्टे किया हुआ है थोड़ी देर के लिए। कुछ थोड़ा बहुत खाना पीना हो जाए, उसके बाद आगे मूव करेंगे नेक्स्ट जर्नी के लिए। जर्नी तो हमारी स्टार्ट हो चुकी थी सुबह लगभग 6:30 बजे, लेकिन तब हम शूट वगैरह नहीं कर पाए थे क्योंकि जल्दबाजी में निकले थे। रास्ते में शूट वगैरह किया था, तो वो आप अभी देखेंगे भी कि ये वीडियो कहाँ से स्टार्ट हुई। जैसे कि पहले मैंने बताया, ये वीडियो तकरीबन हमने सुबह स्टार्ट कर दी थी। ये हमारा व्लॉग स्टार्ट हो चुका था, लेकिन इसका नाम किसी वजह के कारण हमने वीडियो शूट नहीं कर पाए थे। मतलब कि रास्ते का वीडियो शूट कर सके कि इंटरव्यू नहीं दे पाए थे। तो अभी बता दूं कि हमारी ये जर्नी जो है rahimyarkhan टू फैसलाबाद की स्टार्ट सुबह की 6:30 बजे हो चुकी थी। तो ये जर्नी कैसी रही, रास्ते में क्या कुछ होता रहा, ये आप जाएँ जाके देखें। तब तक हम कुछ खा लेते हैं, मिलते हैं आपसे थोड़ी देर बाद।
ज़्यादा दो चाहिए होगा। साथ में ना बिस्किट हैं ये बड़ी। ये वैसे खड़ी की है पूरे पंजाब वाले। अब तो बंद है मेरे ख्याल में ना ये तो। हाँ शादी को पे गए हम। कौन सा किसका? बल गया लाई कॉलेज कॉलेज बोला ट्रिप मैं की बड़ा कोई फंक्शन हो रहा है अंदर को नहीं वो वेलकम ये कल बात है यार नूडल ही पे यार हेड पर एक का नूडल वो नूडल नहीं है ये आगे के लिए ऐसे ले सकते हैं नूडल उधर भी मिलेंगे टेंशन नहीं रहते इधर से थोड़ी बदल तो नहीं लेंगे उधर से मैं कह रहा हूँ आगे के लिए खाने के लिए और क्यों लेने हैं ऐसे फिर संभाल लेंगे उसका जी भाई लोगों खाना वगैरह हो गए। भूख तो नहीं थी लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत जितनी भी गुंजाइश थी खा ली है। गर्मी है तो इस वजह से थोड़ा बहुत खा लेना चाहिए जितनी भी गुंजाइश हो। अभी हम निकलेंगे फैसलाबाद के लिए। अभी भावलपुर से थोड़ा सा आगे पहुँचे हैं तो देखते हैं रास्ते में अगर कहीं पे स्टे करते हैं तो आपसे बातचीत भी होगी इंशाल्लाह। अभी मूव करते हैं और हमारी BMW रेडी है जाने के लिए। ये रही हमारी BMW आप देख सकते हैं। चलें आप निकलते हैं और अगर नेक्स्ट स्टॉप कहीं पे भी करते हैं तो आपसे बातचीत होगी और इंशाल्लाह रास्ते में होने वाली जर्नी आपके साथ शेयर करेंगे।
जनाब BMW हमारी चलती चलती हमें एक जूस कॉर्नर पे ले आई है। उससे अपनी इंसल्ट जो है बर्दाश्त नहीं हुई। आगे कुछ मैंने इसको ज़्यादा बोल दिया था। अब देखते हैं कि आगे वाला वक्त तो अच्छा गुजार दे हमारा। जी भाई साहब पहुंच गए हैं अभी हम पीरमल। अभी फैसलाबाद से तकरीबन 80 किलोमीटर दूर है। हमारी BMW जो थी वो रास्ते में जवाब दे गई थी, पंचर हो गई थी, तो काफ़ी देर लगी। एक्चुअली पंचर लगवाने के लिए जब गए तो पंचर ही इतना बड़ा था कि ट्यूब ख़त्म हो चुकी थी, ट्यूब नहीं डलवाई। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पे पहुँचे हैं। गर्मी काफ़ी थी लेकिन अभी मौसम अच्छा हो गया, खुशगवार हो गया, बादल वगैरह बने, ठंडी हवाएं चल रही हैं। और अभी यहाँ पे रुकने का सिर्फ मतलब इतना था, हमारी BMW कह रही थी कि भाई यहाँ पे रुक जाओ, रुक के थोड़ा सा सांस ले लो और मुझे भी सांस लेने दो और कुछ खा पी लो। बस साइड पे अमरूद वाला नज़र आया। अभी चलते हैं, थोड़ी देर अमरूद खुलवाते हैं और खाते हैं और फिर आगे अपने सफ़र को निकलेंगे। तब तक हमारी BMW भी खुश हो जाएगी, बेचारी थक गई होगी। ये देखें भाई, ये भी हमारी BMW के कारनामे हैं। इसने किस जगह पे हमें खड़ा कर दिया। इसको क्या बोलते हैं इधर? फुटा बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं इधर? बोलते क्या है इसको? फुटा बोलते हैं। इधर में फुटा बोलते हैं। क्या बात है भाई। ये मौसम देखो, ये मौसम देख लो, ठीक है।
और इस मौसम में ठंडे ठंडे मौसम में जब गर्मी से इंसान आया होता है तो ठंडा मौसम मिलता है ना जब उसका मूड थोड़ा खुशगवार हो जाता है, इसीलिए हमारा थोड़ा सा मूड खुशगवार हो गया। और ऊपर से फ्रेश अमरूद लगे हुए हैं यहाँ पे, वो देख के कुछ और थोड़ा सा मज़ा आ गया। चलो हम ट्राई टेस्ट करते हैं, फिर देखते हैं भाई किस तरह का है। भाई एक थोड़ा सा कच्चा तो काट के दो। भाई फैसलाबाद के अमरूद पहले भी मशहूर हैं, ये मीठे होते हैं सबसे पहली बात। ये कच्चा हो या फिर पका हुआ हो, ये मीठा होता है। और यहाँ के पिंक अमरूद सबसे ज़्यादा मशहूर हैं। भाई पिंक अमरूद नहीं लेके आते? पिंक वाले नहीं लेके आते जो गुलाबी होते हैं? यहाँ ये ज़्यादा होती है, ये ज़्यादा है यहाँ पे। ये देखिए जी, अभी हमने यहाँ से अमरूद खाए हैं, ठीक है। तो अब हम भाई से पैसे पूछ रहे हैं, भाई जो है पैसे लेने से इनकार कर रहे हैं। लेकिन हम बार बार यही फोर्स करेंगे, भाई जो अपना हक बनता है वो पैसे ले। भाई ने इतना कर दिया, उन्होंने ये कह दिया कि हम आपको पैसे हम आपसे नहीं लेंगे, वो हमारे लिए बहुत है। इनके हम शुक्रगुजार हैं। भाई जान आप बताएं कितने पैसे बनते हैं आपके? जितने बनते हैं वो हम आपको देने। अब बार बार कहने के बावजूद भाईजान ने पैसे ले लिए हैं, वो भी मुझे नहीं पता कि उन्होंने अपने हक के भी लिए हैं पूरे के नहीं लिए। आपको जैसे कि पता कि होटल में पहुंच चुके थे, लेकिन आके फिर हम शूट नहीं कर पाए क्योंकि थके हुए बहुत ज़्यादा थे। हाँ, तो फिर थकन के अंदर शूट हो नहीं पाया, फिर इसलिए आए। आके तकरीबन दो घंटे हमने रेस्ट किया है, अभी शावर वगैरह लिया है, अभी बाहर जाते हैं कुछ खाने पीने के लिए और बाहर निकलते हैं, आपको भी कुछ ना कुछ दिखाते हैं। बस इसी तरह का माहौल है। आज थकन बहुत ज़्यादा हो गई है, काफ़ी अरसे बाद ट्रैवलिंग स्टार्ट की। आई थिंक 5 to 6 मंथ हो गए थे जब से ये लॉकडाउन वगैरह स्टार्ट हुआ था, कोविड-19 आया था। उसके बाद बिल्कुल घर के अंदर ये समझ के बेड था जो सहारा बना हुआ था। हाँ, तो इस तरह के इंसान की फिर क्या कंडीशन होती है ना पूछें। चलें अभी जाते हैं बाहर जाके देखते हैं कि क्या कुछ आपको दिखाने को मिलता है और क्या कुछ हमको खाने को मिलता है।